वेलकम टू प्रचिति रसोई सूत्र। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन रवा फ्राई। ये बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है, बिल्कुल अब 10 मिनट में होने वाली। तो देखते हैं हमें क्या क्या चाहिए। हमें चाहिए 200 ग्राम चिकन, वो भी बोनलेस। उसके बाद हमें 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन और कोथिंबीर की पेस्ट ऐड करनी है। और उसके बाद ये सारे मसाले मैंने स्क्रीन पर उसकी क्वांटिटी लिख दी है, तो आप नोट कर लीजिएगा। हमें इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करना है ताकि ये एक बराबर सभी पीस को लग जाए और 1 घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देना है। चिकन को कोट करने के लिए हमें चाहिए 3 टेबलस्पून सूजी, 1.5 टेबलस्पून राइस फ्लोर यानी कि चावल का आटा। इसे हम मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद इसमें हम 1/4 टेबलस्पून मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और 1/4 टेबलस्पून नमक। आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और जो मैरिनेट किया हुआ चिकन है, अब उसे हम देख रहे हैं कि यहाँ पे पानी छूट रहा है, तो ये अच्छी तरह से मैरिनेट हो चुका है। इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं और अब ये चिकन है, हम इस सूजी के मिक्सचर में कोट कर लेते हैं। इस तरीके से हमें उसे दबा दबा के कोट कर लेना है ताकि सूजी अच्छी तरह से चिकन में कोट हो जाए। ऐसे ही हम सारे पीस को कोट कर लेते हैं। अब हम यहाँ पर एक पैन लेंगे, उसमें 1 टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे। हमें इसे फ्राई नहीं करना, सिर्फ शैलो फ्राई करना है। ऑयल को इवनली स्प्रेड कर लेंगे ताकि कोई पीस चिपके ना। और जब ऑयल गर्म हो जाए तो हम इसमें कोट किए हुए चिकन के पीस ऐड करेंगे। अब 2 से 3 मिनट बाद हम इसे पलटी कर देंगे। ये अब एक साइड से पक चुका है। ऐसे हम सारे पीस को फ्लिप कर देंगे क्योंकि आप यहाँ देख रहे हैं एक साइड से ये पक चुके हैं। और ये अब दूसरी साइड से भी पक चुके हैं। तो हमारी चिकन फ्राई की ये रेसिपी रेडी है। ये बहुत ही यम्मी और टेस्टी रेसिपी है और बहुत ही कम ऑयल में रेडी होती है। आप देख सकते हैं आप पे बहुत अच्छे तरह से चिकन पक चुका है। आप इसे ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। और ऐसे ही हेल्दी टेस्टी रेसिपीज़ के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।